कौन फास्ट कौन काटता है भाई? फास्ट कोई नहीं काटता। और फिर दोस्त भाई को बिरयानी बनाने का अच्छा अनुभव है। अस्सलामुअलैकुम, नमस्कार मित्रांनो, मी गुफरान पावस्कर आपल्या सर्वांचं आपल्या चॅनलवरती पुन्हा एकदा हार्दिक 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 स्वागत करतो। सो गाइस, आजच्या हा व्हिडिओमध्ये मी तुम्हाला दाखवणार आहे आपली पार्टी। आज आम्ही सर्व मित्र एक साथ मिळून पार्टी करत आहोत। तर मी आजचा हा व्हिडिओ स्पेशल बनवत आहे, तर शेवटपर्यंत नक्कीच व्हिडिओ बघा। जर तुम्हाला व्हिडिओ आवडला तर लाईक शेअर सबस्क्राईब करायला विसरू नका। तर चला आता आपण जाऊया पार्टीला। बाबूरा गावतील ना लाकडा चलते चलते भाई थक गए। बहुत बड़ी मेहनत, देखो कितनी बड़ी लकड़ी आ रही। अब होने वाली है स्पेशल पार्टी। आता ही आपली पार्टी सुरुवात आहे। हा छोटा टोपा आहे आणि हे चावल आहे, तांदूळ। आणि हा आपला मित्र आफ्ताब आहे, इमदाद आहे, श्री आहे आणि हा आपली चूल आहे म्हणजे शिगडी। आणि हा एक टोप आहे आणि मंडळी यायची आहे, तर आपण वेट करू। टिपके पण नाही पडत, टिपके पाड। अलाउद्दीन का घे व्हिडिओ एकदा, अलाउद्दीन का घे ये जोडाने कागद लाव। अरे काय घेताव कागद? कोण घेते काय बघा? पार्टी के संचालक, इसके साथ सब पब्लिक जमा है। अभी देख सकते हैं आप लोग, और चूल्हा भी अपना जल रहा है। और शायद से कंपटीशन है भाई लोगों का, ये भी देखते हैं अपन। हा जोडा परत भेटला, त्यांना एकदा जोडा भेटलेला आहे आणि त्याला मार्गस्थ करण्यात येईल। उठा उठा कॉम्बिनेशन है भाई। हाँ, कौन फास्ट कौन काटता है भाई? फास्ट कोई नहीं काटता है। फास्ट कौन काटता? फास्ट कौन काटता है? निंजा टेक्निक देखते हैं आप। ये हमने कांदा निकाला, चाकू बराबर ना, चाकू बराबर भाई का कहना है, चाकू बराबर। जिसके भी घर से चाकू आया हुआ है वो बराबर नहीं है भाई, तो घर पे जाके निंजा टेक्निक। ये पण जाइले सगळे ते एक हो गया। टू साइड करो। ये वो कैलाम गेलो हो गया। ये नसीब का पे आता है नाजिम भाई का तो दूसरा है। और ये चिकन है और दम बिरयानी की तैयारी चालू है। और आरिफ भाई कुछ कहना चाह रहे हैं अपने भाई, तो क्या बोलते हैं आरिफ भाई? ये चने है। हाँ, ये हमें हम खा रहे हैं। हाँ सही है। चलो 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 जल्दी जल्दी तैयारी होते जा रही है। जल्दी पण आले आहेत। पत्रावडी किती भेटले मित्रा? 50 50 बास होतील। और फिर दोस्त भाई अपने पानी ओतून मोकळो दाखवाय। दोस्त भाई अभी चिकन मसाला लगा रहे हैं, चिकन मसाला लगा रहे हैं हमारे शेफ।
और फिरदौस भाई को बिरयानी बनाने का अच्छा अनुभव है। यार चावल तैयार हो चुके हैं। अब फिरदौस भाई बहुत अब मेहनत कर रहे हैं। अब इनके हाथों का हम जायका लेंगे। फिरदौस भाई के हाथ का दम बिरयानी। खाने का इंतजार बेसब्री से सब लोग कर रहे हैं। देख सकते हैं आप लोग। अरे हे दम बिरयानी। वो कोथमीर खत्म हो गया क्या? वो ऊपर से कोथमीर टाका थोडी असेल ते कोथमीर खत्म। कोथमीर अशाच काय पण चलो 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 अब खाने का इंतजाम। भाई बैठो। और नंबर लग चुके हैं यहाँ पर।
और पार्टी यहाँ पे खत्म हुई। Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.